बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। ईद की आमद आमद है और हमारे बहुत सारे दोस्त अपने फ्रेंड्स के साथ और फैमिलीज़ के साथ ईद पे आउटिंग प्लान करते हैं। और क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर लोग नादरन एरियाज़ की तरफ जाते हैं, तो आज नादरन एरियाज़ के मैं एक ऐसे आर्टिस्ट की वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जिसने हमारे नादरन एरियाज़ के टूर को चार चांद लगा दिए थे और उसको इतना यादगार बना दिया था कि नादरन एरियाज़ की तरफ जब आप जाते हैं बहुत सारी मुश्किलात भी पेश आती हैं, लेकिन जब आप इस आर्टिस्ट को मिलते हैं, इस आर्टिस्ट के आर्ट से जब आप महजूज होते हैं तो आप महसूर होकर रह जाते हैं। जब आपके आसपास कुदरती हुस्न के नज़ारे होते हैं नथिया गली के, और नथिया गली के एक रोड के ऊपर बैठे हुए ये आर्टिस्ट रुबाब बजा रहे होते हैं और साथ में एक धीमी आवाज़ में गुनगुना रहे होते हैं, तो वो आपके टूर को यादगार बना देते हैं। और आज मैं अपनी वीडियो के आखिर में उस आर्टिस्ट की वीडियो शेयर कर रहा हूँ जिसने हमारे टूर को वहाँ पे बहुत ही यादगार बनाया था। और उसकी जो रुबाब बजाने की सलाहियत है और जो वो उसके साथ साथ गाते हैं रुबाब बजाते हुए, वो बहुत ही मेमोरेबल है। तो आप अब अगर दोस्तों के साथ जाएं, अगर फैमिलीज़ के साथ जाएं, तो नथिया गली के रोड्स पे वो आपको ज़रूर मिलेंगे। आपने उनके साथ 5-7 मिनट ज़रूर गुजारने हैं और इंशाल्लाह आपका जो वो टूर होगा वो एक यादगार टूर होगा। और वीडियो के आखिर में वो वीडियोस हैं वो ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो लोग अब ईद पे नादरन एरियाज़ में जा रहे हैं, ख़ास तौर पर नथिया गली, तो वो इस बेहतरीन आर्टिस्ट को ज़रूर मिलें। शुक्रिया। सारे कुछ तो गाने बजी होते हैं। तेरी आने की खबर ना आ सकी, याद तेरी दिल से भी ना जा सकी। हो गए पागल तेरी याद में हम, तुम चले हो पहाड़ों की कसम। बीबी शीरीनी जड़गुड़ी रबांदवा, जवा खुशाल जुड़ल सुना बीबी शीरीनी। बीबी शीरीनी जड़गुड़ी रबांदवा, सारे कुछ तो गाने बजी होते हैं।